नमस्कार दोस्तों और मीडिया अपडेट्स चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे तेज पत्ते के बारे में कि तेज पत्ता किस प्रकार सर्दियों में होने वाले रोगों से और खांसी और डायबिटीज के रोगों में किस प्रकार फायदेमंद साबित होता है। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने मीडिया अपडेट्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके और साथ में लगे हुए बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। दोस्तों, तेज पत्ते का उपयोग भारत में खाने के रूप में तथा आयुर्वेद में औषधि के रूप में किया जाता है। सूखा हुआ तेज पत्ता खाने में सुगंध देने का काम आता है। इसको प्रयोग में लाने से पहले इसे तोड़ लिया जाता है, फिर उन व्यंजनों में से डाला जाता है जो बनने में अधिक समय लेते हैं और बाद में इसे निकाल लिया जाता है। यह खाने को सुगंधित बनाने का काम ही नहीं आता बल्कि इसमें कई स्वास्थ्य गुण भी पाए जाते हैं। तेज पत्ता मधुमेह, अल्जाइमर, बांझपन, गर्भस्राव, स्तनवर्धक, खांसी, जुकाम, जोड़ों का दर्द, रक्तपित्त, दांतों की सफाई आदि कई रोगों के लिए उपयोगी होता है। तेज पत्ते में दर्दनाशक एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं। तेज पत्ते के तेल में लगभग 81 तत्व ऐसे पाए जाते हैं जो किसी न किसी तरह से सेहत को लाभ पहुंचाते हैं। पॉलीफिनॉल नामक एक सक्रिय तत्व इसमें बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसमें पाया जाने वाला विट्रो नामक तत्व जल में घुलनशील होता है। इसका प्रयोग मुख्य रूप से सुखाकर किया जाता है। इसे पत्ते में गहरी खुशबू होती है तथा स्वाद में कड़वा होता है। तो आइए जानते हैं किस प्रकार तेज पत्ता किन किन रोगों में बहुत ही फायदेमंद होता है। सर्दी होने पर शरीर में दर्द, नाक में सुरसुराहट, छींकें आना, पानी गिरना, सिर का भारीपन, जलन, गला बैठना आदि में से गुजरना पड़ता है। ऐसे में 10 ग्राम तेज पत्ता कूट कर तवे पर सेक कर रख लें। ऐसे में 2 कप पानी में तेज पत्ता का एक भाग दूध चीनी मिलाकर चाय की तरह उबालें, फिर इसे छानकर दिन में 3 बार सेवन करें। इससे आपको सर्दी से राहत मिलेगी। जो लोग मधुमेह से पीड़ित हैं उन्हें तेज पत्ते का उपयोग जरूर करना चाहिए क्योंकि शरीर में शुगर का संतुलन बनाए रखता है। इसका उपयोग करने के लिए तेज पत्ते को पीस कर इसका बारीक चूर्ण बना लें। इसका एक एक चम्मच दिन में 3 बार लेने से मधुमेह के रोगी को शीघ्र आराम मिलता है, साथ ही रक्त शर्करा भी घट जाती है। कुछ लोगों को नींद ना आने की समस्या होती है, वहीं कुछ लोगों को नींद बहुत आती है। उनकी 7-8 घंटे सोने पर भी नींद पूरी नहीं होती। ऐसे में तेज पत्ते को 6 घंटे तक पानी में भिगो कर रख दें। सुबह उठकर उस पानी का सेवन करें। इससे उन्हें अधिक नींद नहीं आएगी, साथ ही उन्हें राहत का एहसास होगा। अगर आप अपने चेहरे को साफ करने या किसी प्रकार का दाग दूर करने के लिए किसी क्रीम का उपयोग कर रहे हैं तो आपको एक बार तेज पत्ते का उपयोग जरूर करना चाहिए। चेहरे से दाग, मुहासे, धब्बे सभी में तेज पत्ता बहुत फायदेमंद साबित होता है। इसका उपयोग करने के लिए तेज पत्ते को उबालकर इससे अपना चेहरा धोएं या फिर इसका लेप बनाकर चेहरे पर लगाएं। फर्क आपको खुद ही पता चल जाएगा। खांसी होने पर तेज पत्ता और छोटी पीपल समान मात्रा में पीसकर आधा चम्मच चूर्ण को एक एक चम्मच शहद में मिलाकर 3 बार चाटने से खांसी ठीक हो जाती है। सूखे तेज पत्तों को पीसकर हर तीसरे दिन एक बार मंजन करें। इससे आपके दांत मजबूत और चमकने लगेंगे। तो दोस्तों, देखा आपने किस प्रकार तेज पत्ता हमारे शरीर के लिए कितना फ़ायदेमंद है और ये बिल्कुल घरेलू उपाय है, कोई ज़्यादा महंगा नहीं है, बिल्कुल सस्ता उपाय है, आपके शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। दोस्तों, कैसा लगा आपको वीडियो? लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल रेमेडी अपडेट्स को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।